दोस्तों, आए रोज़ इंसान की ज़िंदगी में अजीब वाक़ये होते रहते हैं। हमारे साथ भी एक अजीब वाक़या हो गया है। दरवाज़े हर चीज़ मैंने तोड़ दिया है, बिल्कुल आप देख सकते हैं। ये मेरे ख्याल में दरवाज़े का कुछ हिस्सा था मुर्गियों का जो बंद करते थे, ये था या वो था। हाँ, ये कबूतरों का था। इसकी हालत देख सकते हैं आप, ये कबूतरों का दरवाज़ा था, इसकी हालत बिगड़ गई है। मैंने तोड़ फोड़ कर दिया इसको सारा। ये हमारे चने की फसल है जो हमने इकट्ठी किया है। बारिश की वजह से इसके ऊपर छापर डाल दिया है, लेकिन अभी भी थोड़े थोड़े बादल आए, हो सकता है दोबारा बारिश आ जाए। इनकी हालत ख़राब हो गई है, ये गीले हो गए। मैं आपको दिखाता हूँ, ये हमारा नुकसान हो गया है। ठीक है, असल जो कहानी है वो मैं आपको आगे जाके बताता हूँ क्या मसला है, ज़्यादा जो मसला है। दोस्तों, ये कुछ छोले आए जो कि मैं आपको दिखाता हूँ इन पर किस तरह जो है अनाज है। माशाल्लाह आप देखें कितनी अच्छी तरीके से इनके ऊपर बहुत ज़्यादा अनाज लगा हुआ है। ठीक है, अच्छा आगे जाके मैं आपको और जो असल बात है या वाक़या है वो बताना चाहता हूँ। ठीक है, आप मेरे साथ जुड़े रहें, वीडियो को स्किप नहीं करें, मुकम्मल वीडियो देखें। कल को ये वाक़या और ये मसला आपके साथ भी हो सकता है। दोस्तों, असल जो मसला है वाक़या है यहाँ से लेके इसी जगह से यहाँ ये आप देख सकते हैं, इसी तरफ कटाई की हुई है। ठीक है, इसी तरफ कटाई की हुई है और ये जो एरिया यहाँ से लेकर यहाँ सारा एरिया, ठीक है, इधर यही जगह से इस तरफ जो है सारा, ठीक है, आप देख सकते हैं दोस्तों, ये सारा इसकी हालत बिगड़ गई है। क्यों बिगड़ गई है, किस वजह से बिगड़ी है? ये ठीक है, इन पे अनाज ठीक है, आपको नज़र भी आ रहा होगा, दाने भी मैं नज़दीक से दिखाता हूँ। देखें, इन पर दाने हैं, ठीक है, इन पर नहीं हैं तो थोड़े थोड़े आए या बिल्कुल गंजे हो गए हैं। ये क्यों हो गए हैं, इस तरीके से किसने किया है, मैं आपको नज़दीक से और भी दिखाता हूँ। काफ़ी सारे जो है ना बिल्कुल गंजे हो गए हैं। जिस तरह इन पे देखो गंजे हो गए हैं, ये गंजे क्यों हो गए हैं, ये देखें, बिल्कुल इस पे अनाज था, ये गंजे हो गया। ये किसने किए हैं और क्यों किए हैं, मुकम्मल तफसील मैं आपको बताता हूँ दोस्तों। ठीक है, तफसील ये है, आप वहाँ देखें, ईंटें आपको नज़र आ रही हैं। मैं नज़दीक आपको जाके दिखाता हूँ, ये चेक करें, ईंटें चेक करें आप दोस्तों। ये जो ईंटें पड़ी हैं, ठीक है, यहाँ एक छोटी सी कोठी बनी हुई थी जिसमें तकरीबन 8-10 मुर्गियाँ थी। 8-10 मुर्गियाँ थी, मेरे चाचू के बेटू ने रखी हुई थी। उनको मैंने बोला है, देखें यहाँ आप मुर्गियाँ ना रखें, यहाँ मेरी नज़दीक फसल है, मैंने लगाई हुई है, इसको नुकसान होता है, इसको नुकसान होता है। उन्होंने मेरी एक बात भी ना सुनी और यहाँ जगह बना दी और 10-20 मुर्गियाँ इधर छोड़ देते थे खेतों में। चलो मैंने बर्दाश्त किया, मैंने बोला कोई बात नहीं, कुछ दिन बर्दाश्त किया। फिर उनको मैंने प्यार से बोला, मुर्गियाँ मैंने यहाँ से पकड़ी, मैंने सीधा घर जाके उनके घर जाके छोड़ दी। मैंने बोला इन मुर्गियों को अपने पास रखो, ये मेरा नुकसान कर रही हैं। उन्होंने फिर दोबारा पकड़ के यहाँ आके बंद कर दी। अच्छा, उसके बाद मैं वापस आ गया दोस्तों। फिर कुछ दिन के बाद वो जहाँ लड़के जो इनको मुर्गियों को बंद करने और खोलने आते थे सुबह शाम, उनको मैंने यहाँ से पकड़ा और सीधा घर जाके छोड़ा। उनको बोला घर वालों को, देखो मुर्गियाँ हैं, ठीक है, ये लड़के ना हैं, ये शरारतें करते हैं। वो तालाब पानी के बना हुआ है, उसमें जो है नहाते हैं, ऊपर खड़े होके अंदर छलांग लगाते हैं। मैंने सोचा ऐसा ना हो ये तालाब पानी की हलचल की वजह से टूट जाए, पानी की हलचल की वजह से टूट जाए, तो ये लड़के ना आए। चलो मुर्गियाँ मैं देख लूँगा, जैसा अभी नुकसान जो होना था वो हो गया है मेरा। अभी जो है ये लड़के ना आए, लेकिन वो फिर दोबारा इधर आते थे, कबूतर थे उनके, वो कबूतर उड़ाते थे, शोर शराबा शरारतें करते थे। फिर मैंने क्या किया, मुझे बहुत गुस्सा आ गया। गुस्से में मैंने क्या किया, ये जो जगह बनी हुई थी मुर्गियों की और कबूतरों की, इस सारे को मैंने तोड़ फोड़ कर दिया। ठीक है, गुस्से में, ज़ाहिर सी बात है, बंदा चाहता है कि पहले तो गुस्सा ना आए, गुस्सा आए तो गुस्से की वजह से ज़्यादा नुकसान ना हो।
चाचू के बेटे थे। मैंने सोचा गुस्से में मुझसे ऐसा ना हो कि कोई मैं उनको नुकसान पहुंचा दूं। उनका नुकसान मेरा नुकसान है ना, अगर उनको कुछ हो जाता तो जैसी बात है मुझे भी तकलीफ़ होती ना। चाचू के बेटे भाई होते हैं, चाचू बाप की जगह होता है, अगर कोई समझे तो ठीक है दोस्तों। अच्छा, अभी मामला जो है, अभी मामला हो गया है गड़बड़ ये हो गया है, वो मुझे बोल रहे हैं जो आपने हमारा नुकसान किया है, ठीक है, उस नुकसान के आप पैसे दे दें। वो बोल रहे हैं मुझे ये जो आपने तोड़ फोड़ किया है, मुर्गियों के दरवाजे हर चीज़ मैंने तोड़ दिया है, बिल्कुल आप देख सकते हैं। ये मेरे ख्याल में दरवाजे का कुछ हिस्सा था मुर्गियों का जो बंद करते थे, ये था या वो था, हाँ एक कबूतरों का था। इसकी हालत देख सकते हैं आप, ये कबूतरों का दरवाज़ा था, इसकी हालत बिगड़ गई है, मैंने तोड़ फोड़ कर दिया इसको सारा, ठीक है। तो दोस्तों ये कहानी है मुकम्मल। इसमें मुझे तो लगता है मैं गलत हूँ, क्योंकि मैंने उनका नुकसान किया है, ठीक है, तोड़ फोड़ किया है, मुर्गियों का सारा सिस्टम उनका तोड़ फोड़ कर दिया है। ये मेरी फसल का नुकसान जो हुआ है, अभी भी आप देख सकते हैं बिल्कुल गंजी हो गई है। मैं दोबारा आपको दिखा देता हूँ, देखें आपको एक ये चने की फसल है, एक चना भी इस पर आपको नज़र नहीं आएगा, चाहे जो, हालांकि इस मौसम में चना फूल तैयार होता है, उसमें फल ही फल होता है। आप देख सकते हैं तरतीब से दोस्तों, बिल्कुल गंजी हुई पड़ी है फसल, देख सकते हैं आप, ना फूल है इसमें ना ही अनाज आए, अब बिल्कुल सारी इसी तरह है सारी। अब गौर करें, मैं सारा एरिया आपको दिखा देता हूँ, सारा जितना एरिया है आपको कहीं भी इस पे चना नज़र नहीं आएगा, ये बिल्कुल गंजे हो गए हैं। देखें आप, एक दो वो भी खाली जो होगा, इसमें कुछ नहीं है। देखो अभी मेरा ये नुकसान हुआ है, वहाँ जो किकर है उससे लेकर ये बेरी की दरख्त तक, ये सारा एरिया, जो फसल काश्त करते हैं उनको पता है कम से कम ये कितने होंगे, मेरे ख्याल में ज़्यादा नहीं तो एक बोरी आधी बोरी तो लाजमी होगी। अच्छा, अब वो बोल रहे हैं कि हमारा नुकसान हो गया है, आप पैसे दें हमें, और जो है ना, ताकि हम दोबारा ये मुर्गियों की दरवाज़े वगैरह ले लें और घर जगह बना लें। और अभी मैं उनको ये कहना चाहूँगा कि ये जो उन्होंने मेरा नुकसान किया, मैंने भी उनका नुकसान किया, ये चीज़ मैं भी मानता हूँ, ठीक है। अब हिसाब हो गया है बराबर। मैं चाहता हूँ आगे मज़ीद बात ना बढ़े, क्योंकि ऐसा ना हो कि हम कहीं एक दूसरे को नुकसान दे दें। सामान का नुकसान मेरा भी हुआ है, मेरी फसल का नुकसान हुआ है, मेरी फसल का नुकसान हुआ है, ठीक है, उनका मुर्गियों की जो वो है जगह बन गया है, उनका वो नुकसान हुआ है दोस्तों, ठीक है। तो अभी आप बताएं इस बारे में मज़ीद आगे क्या किया जाए। उन्होंने हर मुमकिन मुझे धमकी भी दी है, कहा है कि हम आपके जो सोलर उधर लगे हुए हैं ट्यूबवेल के, उनको नुकसान पहुंचाएंगे, आपके जो छोले की फसल इकट्ठी की हुई है आपने, उसको हम आग लगा देंगे, हम ये करेंगे वो करेंगे। मैं बिल्कुल खामोश हूँ, ठंडे दिमाग से काम ले रहा हूँ, क्योंकि अपने लोग आए, ठीक है, अपने छोटे भाइयों की तरह आए, चाचू के बेटे आए, मैं कुछ ज़्यादा गड़बड़ नहीं करना चाहता। मैं यही नुकसान करके भी मुझे पछतावा है। उन्होंने मेरा नुकसान किया, उनको कोई पछतावा नहीं है, मुझको पछतावा है दोस्तों। मुझको इसलिए पछतावा है कि यार उन्होंने जो किया मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था, ठीक है। तो यही मुकम्मल तफसील है। कल को आपके साथ भी इस तरह का वाक़या हो सकता है, आपने भी ठंडे दिमाग से काम लेना है, किसी से कोई झगड़ा नहीं करना है, झगड़े में कुछ नहीं रखा दोस्तों। एक पल की ज़िंदगी है, खुशियों से रहें, खुशियाँ बांटें, यही मेरी मुकम्मल कहानी थी दोस्तों। तो मैं अभी परेशान पहले था, लेकिन अब परेशान नहीं हूँ, अल्लाह खैर करेगा इंशाअल्लाह। तो मिलते हैं किसी और नई वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।